हिमाचल की इस खूबसूरत संध्या में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों। नेचुरल वाटरफॉल है दोस्तों। ये मेरे गांव से 50 से 100 मीटर की दूरी पर है और बहुत खूबसूरत वाटरफॉल है ये। जब भी निकलता है तो हम कई बार यहाँ पे नहा के भी जाते हैं, खूब मस्ती करके जाते हैं। और साथ में ही दोस्तों वाटरफॉल की वजह से यहाँ पे इतना ज़्यादा पानी है कि उसने हमारी सड़क को पूरा तबाह कर दिया है। और आज हम उस सड़क की छोटी मोटी मरम्मत कर देते हैं जिससे कि कोई भी गाड़ी आने के लिए आ सकती है। जो कि भाई हमारे अकेले काम कर रहे हैं दोस्तों, तो मुझे भी लगना ही पड़ेगा साथ में। अभी मैं कैमरे को साइड में एक जगह सेट कर देता हूं और उसके बाद मैं मिलता हूं आपको वीडियो के अंत में आपको। अभी हमने पिछले नाले की पूरी मरम्मत कर दी है दोस्तों और अभी हम आगे की तरफ जा रहे हैं। कहीं अगर कोई पत्थर गिरा हो, कभी कुछ गिरा हो तो उसको हम साफ करके रोड को बिल्कुल एकदम चालू कर देंगे दोस्तों।
2 घंटे पत्थरों के साथ में लड़ाई करने के बाद दोस्तों अभी हम थक भी चुके हैं और अंधेरा भी ज़्यादा ही हो रहा है, तो इसलिए हमने काम को बंद कर दिया है और अभी हम जा रहे हैं अपने घर की ओर में। तो दोस्तों होप आपने इस वीडियो का फुल्ली एंजॉय किया होगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। ऐसे ही गांव के विलेजर लाइफ जैसे हम जीते हैं हिमाचल में, तो उसके वीडियो अगर आपको देखने हैं हमारे चैनल हिमालयन लाइफस्टाइल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।